अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मैं बताने जा रहा हूं कि कॉम्बिनोल डी सिरप और कॉम्बिनोल ई सिरप में क्या फ़र्क है। कॉम्बिनोल डी सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन प्लस कंपाउंड शामिल किए गए हैं जो कि खुश्क खांसी के लिए यूज़ करवाया जाता है, जबकि कॉम्बिनोल ई सिरप में अमाइनोफाइलिन प्लस कंपाउंड शामिल किया गया है जो कि बलगमी खांसी और छाती की जकड़न को दूर करने के लिए यूज़ करवाया जाता है। तो व्यूवर्स, ये थी मुख्तसर सी इन्फॉर्मेशन जो कॉम्बिनोल सिरप के बारे में थी। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।